दोस्तों आज क्वालीफायर 2 खेला जाएगा, लेकिन इसमें अगर बारिश होती तो कौन सी टीम फाइनल में जाएगी। आईपीएल 2023 का क्वालीफायर दूसरा मुंबई इंडियंस और गुजरात टाइटंस के बीच में 26 मई को खेला जाएगा, जो कि अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा। दोस्तों इस मुकाबले में अगर बारिश हो जाती है तो कौन सी टीम फाइनल में जाएगी, आइए हम आपको बताते हैं। दोस्तों आईपीएल 2023 में गुजरात टाइटंस 10 मुकाबले जीतकर टॉप पर है, तो वहीं मुंबई इंडियंस ने 14 मुकाबलों में से 8 मुकाबले जीते हैं। वहीं अगर हम अंकों की बात करें तो गुजरात टाइटंस के 20 अंक है, तो वहीं मुंबई इंडियंस के 16 अंक हैं। तो दोस्तों ऐसे में गुजरात टाइटंस को सीधा फाइनल में एंट्री मिल जाएगी और मुंबई इंडियंस का यही सफर खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों आप कौन सी टीम को फाइनल में सीएसके के खिलाफ देखना चाहते हैं। और हाँ दोस्तों, आपकी सेल लिस्ट में जो दूसरे नंबर पर है वो तो कभी नहीं चाहेगा कि इस मुकाबले में बारिश हो, क्योंकि वह मुंबई इंडियंस का बहुत बड़ा फैन है, मुंबई इंडियंस को फाइनल में पहुंचाना चाहता है। और आपको यकीन नहीं है तो चेक कर लो।